क्या हुआ? मार क्यों रहे हो? तूने फिर कंप्यूटर के साथ कुछ किया ना? मैंने क्या किया? तो यूपीएस आवाज क्यों कर रहा है? पहले आप उधर जाओ। लो, देखो, आपने तो मेन स्विच ऑन ही नहीं किया। अरे यार, वो तो मैं जल्दी जल्दी में भूल गया। जा जाके तू पढ़ाई कर तो। हाँ हाँ जा रहा हूँ।